जय हिंद दोस्तों, कैसे हो? आज के ब्लॉग में आपका स्वागत है। अगर मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो। चलो शुरू करते हैं आज का ब्लॉग प्यारा सा। सुबह के 8 बज रहे हैं और यह सारे मटर को ऊपर छत पर चढ़ाना है। धीरे कर हमने मटर को छत पर चढ़ाना शुरू किया। यह काम करते करते हमें पूरे 2 घंटे हो गए थे। फाइनली सारे मटर छत पर डाल दिए हैं। यह काम करते करते सुबह के 10 बज चुके थे और फिर हम घर पर खाना खाने के लिए पहुंचे। पूरी छत पर हमने मटर को डाल दिया है कुछ महीनों के लिए। उसके बाद इनको मशीन में निकाल दिया जाएगा। फिर हम खेत पर पहुंचे और वहां के सारे मटर के चारे को हमने खेत से बाहर किया। पूरा खेत हमने खाली किया। ये इधर पूरा साइड में हमने खाली किया। अब यहाँ पर ट्रैक्टर से जुताई की जाएगी बहुत ही अच्छी तरीके से। पूरा खेत अच्छी तरीके से जुताई हुआ। इतने दोपहर के 2 बज चुके थे। फिर हमने खेत में मशीन से गेहूं को खेत में डाला। इस काम को करते करते 1 घंटा हो गया था। यह देखिए पूरे खेत में गेहूं को डाल दिया है और मुझे लगने लगी थी भूख। फिर मैंने अमरूद तोड़कर खाया। यह है अश्वगंधा और यह 55 दिनों की हो गई है। इसमें हमने 3 पानी दिया है और यह 2 महीनों में हार्वेस्टिंग के लिए तैयार हो जाएगी। पूरा प्लॉट देख सकते हो आप, 2 बीघे का ये हमने अश्वगंधा लगाई हुई। अभी के टाइम में पौधे बहुत ही अच्छी तरीके से चल रहे। फिर हमने ट्रैक्टर से खेत में क्यारे निकालने का काम किया। पूरा खेत 3 बीघा का है तो टाइम भी लगता है और यही काम करते करते 2 घंटे हो गए हैं और शाम के 5 बज चुके थे। और इस खेत में कल मोटर चलाकर सिंचाई कर दी जाएगी जिससे हमारे गेहूं बहुत ही जल्द उग सके। उम्मीद करता हूं मेरा आज का ब्लॉग आपको पसंद आया होगा। तो आज के इस वीडियो को यहीं पर ख़त्म करते मिलते हैं आपसे कल के ब्लॉग में। धन्यवाद।